ये देखो, नहीं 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 नहीं। तो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू द न्यू वीडियो। तो गाइस अभी जाने वाले हम राइड पे, और अभी अभिषेक आ चुका है। तो ये जाने वाला है मोहित, और अभिषेक जाने वाला है। और इसका मैंने एग्जॉस्ट उतार रखा है, और ये एससी वाला भी देखते हैं आज इसमें पल्सर में लगाकर कौन सा ज़्यादा लाउड होने वाला है। रुक जा, चलते हैं गाइस, हेलमेट वगैरह लगाते हैं। You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man. I'm counting. तो गाइस अभी दोनों बाइक जाने वाली है, चलो भाई। गाइस अभी जाएंगे बाइक में फ्यूल गिरवाने के लिए। बाइक में फ्यूल नहीं है बिल्कुल भी, तो फ्यूल गिरवाएंगे, फिर जाएंगे लोकेशन पर। आप लोगों को एग्जॉस्ट चेंज कर करके तो इसका और उसका देखिए किस में ज़्यादा लाउड होने वाला है एग्जॉस्ट साउंड हैं। ले ले, तो अभी फ्यूल गिरवाना होगा पहले, तो इसमें पहला काम तो यही है आज। नहीं रहने दे, जा रहे हम तो। और भाई सामने से बच्चे हैं कुछ जो अपनी वीडियो वगैरह देखते हैं, तो परमानेंट मिलते ही रहते हैं। बढ़िया, हाँ। और आगे भी है बच्चे जो मिलेंगे इस गली में, अपने बहुत फैन हैं। और आंटी के रिएक्शन चेक करो। खतरनाक। विश्वकर्मा चौक पे आ चुके हैं और गिरवाते हैं बाइक में फ्यूल। फुल कर दो भैया, टैंक फुल कर दो बाइक। तो गाइस अभी बाइक में फ्यूल वगैरह फुल करवा लिया है, तो चलते हैं अपना अच्छी सी लोकेशन पर, और वहाँ जाकर आप लोगों को साउंड दिखाएंगे। इधर को चलते हैं, सीधे निकल दो। जो हमने पहले वीडियो बनाई थी बेला के ऊपर, बाइक रिव्यू के ऊपर, तो उसी लोकेशन पर जाएंगे। वहाँ पर कोई डिस्टर्ब वगैरह भी नहीं करेगा, तो वहाँ पर जाकर आप लोगों को एग्जॉस्ट चेंज करके एससी का एग्जॉस्ट लगाकर उसका साउंड सुनवाएंगे, कैसा साउंड होने वाला है। तो गाइस इसमें एग्रा का एग्जॉस्ट लगवाया हुआ है, तो साउंड बताना आप लोग कमेंट करके। और आप लोगों को पता है जो इसमें एक पहली वीडियो बनाई थी उसमें तो फायर फ्लेम वगैरह भी निकलवाई थी हमने, बहुत ही खतरनाक लगी थी वे। और बेला भी काफ़ी अच्छा साउंड दे रही है आपको सिलेंडर हटाने के बाद। My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined. Cause I feel I got the blessing, persistence and obsession. That's how you keep progressing, I already learned that lesson, yeah. I'm changing who I am, I'm making a new plan, rearranging my life and I'll... राइडिंग गियर वगैरह पहने नहीं, क्योंकि ज़्यादा कहीं पे जाना नहीं है, अपना नॉर्मली दिखाना है आप लोगों को, साउंड सुनवाना है, तो इस वजह से मैंने राइडिंग गियर पहने नहीं। देखते हैं, कल भी हमारा प्लान है वीडियो वगैरह बनाने का, राइड वगैरह करने का। अगर होता है तो मज़ा आ जाएगा कल राइड में। अगर हम लोग हाईवे पर जाते तो थोड़ा वहाँ पे ट्रैफिक वगैरह रहता और मज़ा नहीं आता, तो इस वजह से हमने सोचा इधर ही चलते हैं, अपना आराम से वीडियो बनाएंगे। तो गाइस आगे जाएंगे थोड़ा।
अंकल हमें देख रहे हैं। और ये प्लॉट वगैरह कटे हैं यहाँ पे। तो गाइस अभी लोकेशन पे आ चुके हैं और आप लोगों को दिखाते हैं एग्जॉस्ट चेंज करके। ये वाला देखो, अब इसको हटाएंगे, एक्रा वालों को आएंगे इसमें ये वाला। तो गाइस हमने अभी टूल किट निकाल ली उस वाली बाइक में से, चेंज करते हैं इसके एग्जॉस्ट। My life and I won't look back ever again. No fear, see clear, you deserve. तो गाइस निकल चुका है अभी एग्जॉस्ट। ये बिना एग्जॉस्ट के साउंड था। गाइस कमेंट करके जरूर बताना कौन से का ज़्यादा लाउड है, एक्रा का या एससी का। और देखते हैं अब उसमें एग्जॉस्ट नहीं लगा हुआ है कोई सा भी, तो इसको भी देखेंगे दोनों को रैप करके कौन सी का ज़्यादा लाउड होने वाली है। कौन सी वाली लाउड होगी अब क्या करते हैं एससी का लगा के। भाई ये तो बिना रैप की तगड़ी आ रही है। तो गाइस अभी इसको देखते हैं इसमें लगाकर। नहीं लगता है इसमें लग जाएगा, पहले इसी को चेक कर ले। तो गाइस अभी इसमें लगा दिया एक्रा का, देखते हैं इसका साउंड कैसा होना लगा। भाई स्टार्ट कर। आवाज़ दब जा रही थी। अब देखते हैं एससी का जो कि हमने पहले भी लगाया था, हटा दिया था पर भाई रुका दे रहे हैं आप। करो करो वाले से बेस दे रहा है। बेस वो थोड़ी ज्यादा रुक के चिल्लाट मार रहा, इसमें बेस है हल्की सी। तो भाई ये पास हो गया एससी का तुम्हारा। एससी का भी पास है और ये भी पास है, एक्रा का भी। और ये तो बिना उसके भी पास है। अरे तो तुम इसमें देखो कुछ भी लगाने नहीं, इसको तो हमने ऐसे ही चला रहे, थोड़ा लाउड हो रही है और मजे भी ज्यादा दे रही है। मजा दे रही है बिना एग्जॉस्ट के भी। I know it feels like things get in your way. Push through those walls and the others will fall. Sit up, stand tall, you can get. तो गाइस अभी चल रहा है यहाँ पे फोटो शूट, मोहित करवाने वाला है अभी। और देखो बाइक कैसे कैसे लगा रहा है। लगाओ भाई लगाओ। तो गाइस अभी इसमें 80 का ही लगा के घर तक जाएंगे। मैंने गलियों में देखेंगे गाइस कैसा रुक के मचने वाले हैं। और लग रहा है अभी 80 का इसमें। You can get through it all. I need some energy,
चलते हैं अगर देखते हैं अभी कितना लाउड कर रैप कर। तो ऐसे का भी काफ़ी लाउड है, एकरा से ज़्यादा लाउड हो रहा है ये वाला, क्योंकि नया एग्जॉस्ट है ना। बस उसमें हमने अपनी बेला में 1-2 बार यूज़ किया है, बस ये रख दिया था कर। अब इसको कभी कभी यूज़ करना होता है तो लगा लेते हैं लाउड वगैरह करने के लिए बाइक को। चलते गए सब जगह घर। तो एससी का एग्जॉस्ट लगा लिया है इसमें भी, चलते हैं घर। ऐसे ही जाएंगे आज, इसको एससी का ही लगा के। बहुत लाउड हो जाती है गली वगैरह में तो जाकर। लाउड तो अपनी बेला भी हो रखी है काफ़ी। आज फायर फ्लेम वगैरह दिखाए नहीं आप लोगों को, क्योंकि हो रखा है अभी दिन काफ़ी, तो फायर फ्लेम तो बिल्कुल दिखेगा नहीं, दिखाते आप लोगों को। देखो लाउड भाई, 1 नंबर साउंड आ रहा है। लाउड होगी भाई सही में, एक रस से ज़्यादा साउंड है इसका। A new day's on, I'll keep moving right along, and I feel like the pain in the past. तो ऐसी पेचन रोड है जिस पर को अब जाएंगे घर। चेक करो गाइस साउंड, और भाई के रिएक्शन चेक करो। Off the gas, I wanna feel like I'm a new person. I wanna have clear vision and purpose, and I feel like the pain. और देखो गाइस क्या ही साउंड आ रहा है बेला का। क्या एससी का लगाने के बाद इतनी लाउड हो चुकी है। इस दिन इसको भी राइड में लेके जाऊंगा, जब किस दिन सिटी राइड करेंगे ना, इसको ऐसे ही लेके जाऊंगा। जब देखना क्या ही मजा आएगा, रिएक्शन क्या ही मिलेंगे 1 नंबर। देख सकते हैं आप लोग साउंड दोनों बाइकों का नहीं खतरनाक आ रहा है। And I feel like the pain shouldn't last. If you can move on and past the things that make you feel bad, and you can change in your brain, I'm certain. तो पहुंच चुके हैं अभी पेचन रोड की पुलिया है, और पुलिया से हम थोड़ा लेफ्ट में हो जाएंगे घर के लिए। I've done it before, and man, I'm not perfect. I'm changing who I am. और बच्चों के रिएक्शन, एक डोके खड़ा है आगे, ये भौंकेगा शायद ये। हाँ ये देखो, नहीं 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 नहीं। I'm making a new plan, rearranging my life and तो गाइस अभी घर के पास में पहुंच गए। अगर आप लोग की वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। get